गुड मॉर्निंग एवरीवन मु विभूति आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करुच्चे ओडिशा चॉइस को। आज होचे मे मास 17 तारिख शुक्रवार। चलंतु सकाळ खबर उपरे नजर पकेइबा पूर्वर समस्त को सबुदिन पर रिक्वेस्ट वीडियो को शेष पर्यंत देखिबा सहित समस्ते वीडियो को लाइक आउ चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर आसुवा ऑल बेल आइकन दबाइबा भूलिबे नहीं। निश्चय भावे समस्ते वीडियो को लाइक ही करेंगे। चलंतु खबर उपरे नजर पकेइबा। लेट्स स्टार्ट। होचे राष्ट्रीय मेडिकल आयोग जारी कला विज्ञप्ति। राज्य रे थिबा समस्त मेडिकल कॉलेज रे आरंभ हेब नुआ पीजी पाठ्यक्रम। बढ़िबो पीजी सीट संख्या। मेडिकल क्षेत्र रे क्यारियर करने को इच्छुक थिबा समस्त आश्रयी मानक पई आसी अछि एक बड़ खुशी खबर। राज्यर मेडिकल कॉलेज रे आरंभ हेब पीजी पाठ्यक्रम। एथि सहित पीजी सीट संख्या मध्य वृद्धि पाइब। एने नेशनल मेडिकल आयोग रे मेडिकल असिस्टेंट एंड रेटी बोर्ड तरफ एक विज्ञप्ति जारी करा जाइथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे एबे श्रीलंका रे भी चलिबो फोन पे। फिनटेक कंपनी फोन पे र व्यवहारकारी पई खुशी खबर आसी अछि। श्रीलंका रे एबे फोन पे ग्राहक माने यूजर्स यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस बा यूपीआई व्यवहार करी पेमेंट करि परिबे। एथिपाई कंपनी मे 15 रे श्रीलंकार तेबे लोकाल रे एबे भागीदारी घोषणा करिचे। यह यूपीआई एवं श्रीलंका रे भागीदारी सहित कारोबार को सहज करिबो। यह द्वारा उपभोक्ता माने नगद एवं मुद्रा विनिमय समस्यार मुक्ति पाइबे। यह सहित यही कारोबार द्रुत एवं सुरक्षित रहिबो सूचना रहुअछि। परवर्ती अपडेट होचे जापान इलेक्ट्रोनिक्स उपकरण तैयारी करुथिबा कंपनी तोशिबा 4000 छटई करिबो। नुआ मालिकाना अधिकार रे कंपनी किछि गुरुत्वपूर्ण विभाग रे पुनर्गठन करिबो। एथिपाई छटई करा जिवो बोली तोशिबा गुरुवार घोषणा करिसंती। परवर्ती अपडेट होचे कमिला औषधर दाम 41टी साधारण औषध दाम कमी अछि। तेबे व्यवहृत औषध हृदरोग मधुमेह सहित जड़ित एवं 6टी सूत्रर मूल सरकार ह्रास करिसंती। फार्मास्यूटिकल एवं नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइस अथॉरिटी विभागर विज्ञप्ति अनुसार डायबिटीसर सेहीपरि शरीर जंत्रणा हृदरोग यकृत समस्या एंटासिटी संक्रमण एलर्जी मल्टीविटामिन एवं एंटीबायोटिक पाई उद्दिष्ट औषध पाई मूल्य ह्रास करा जाइथिबा सूचना आसी अछि। परवर्ती अपडेट होचे जुक्त 92 आरंभ होउथिबा विदेशी नंबर रो कॉल ग्रहण करंतु नाही। ओडिशा पुलिस रो चेतावनी। व्हाट्सएप ऐप रे जुक्त 92 रु आरंभ होउथिबा विदेशी नंबर रो कॉल ग्रहण न करिबा को ओडिशा पुलिस गुरुवार दिन मोबाइल व्यवहारकारी को चेतावनी देइछन्ते। तेबे मोबाइल व्यवहारकारी को सतर्क रहिबा को तथा पुलिस तेबे एक्स हैंडल रे एने परामर्श देइछन्ते। ठकेई होउथिबा नै पुलिस सतर्क सूचना जारी करिछन्ते। जानिबा को मिलिছে जे राज्यर विभिन्न प्रांतर पुलिस अधिकारी तेबे पद्म नाम तेबे ठकेईर खबर आसुथिबा परे ओडिशा पुलिस तेबे स्मार्टफोन व्यवहारकारी को सतर्क करैबा को निष्पत्ति नेइचे। तेबे आपण माने सतर्क हो जातु। जुक्त 92 नंबर रो आपण केबे भी कॉल रिसीव करंतु नाही। परवर्ती अपडेट होचे लघुचाप वर्षा रे भिजिबो ओडिशा परे पुणी पारद हेबो उपर मुहा। आसुअछि वर्षा लघुचाप वर्षा रे भिजिबो ओडिशा। आसंता सप्ताह रे दक्षिण बंगोपसागर रे सृष्टि हेबो लघुचाप। क्रमशः यह घूर्णिवृत्त होई अवपात किंबा आहुरी शक्तिशाली होई पारे। तेबे दक्षिण बंगोपसागर रे संभाव्य लघुचाप ने पूर्वानुमान करिसंती अंतर्जातीय पाणीपाग विज्ञानी जॉनसन निकल। तेबे भारतीय पाणीपाग केन्द्र पक्षरो एने कौनसी सूचना प्रदान करा जाई नाही। कालबैशाखी वर्षा पर राज्य रे पुणी पारद उपरमा होई पारे। आगामी 3 ରୁ 5 दिन रे राज्यर दिन तापमात्रा 2 ରୁ 4 डिग्री सेल्सियस वृद्धि होई पारे।
तेबे 19 तारिख राज्यर किछि अंचल ग्रीष्म लहरी तेबे जनजीवन को अस्तव्यस्त करि पकाइब। तेबे ग्रीष्म लहरी नहीं 19 एवं 8टी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाई अछि। तेबे सहीपरी 20 रे 6टी जिला को येलो वार्निंग जारी करा जाई अछि। तेबे सहीपरी 18 तारिख रे किछि स्थान रे बिजुली घड़घड़ी सहित झड़ तोफान नहीं सतर्क करा जाइछे। तेबे आसंता काली बिजुली घड़घड़ी सहित झड़ तोफान नहीं 11 जिला और 18 रे बिजुली घड़घड़ी पाई 8 जिला को येलो अलर्ट जारी करा जाइछे। एथिप्रति सतर्क रुहंतु। परवर्ती अपडेट होचे राशन कार्ड धारी आसी एक खुशी खबर। राशन कार्ड रे जो माने आवेदन करथिले सेमानंक पई एक खुशी खबर रहुचे। नुआ लिस्ट जारी करा जाइछे। आपण माने राशन कार्ड रो ऑफिशियल पोर्टल जाई बा फूड ओडिशा पोर्टल.in रे जाई आपण माने चेक करि परिबे आपण मानकर राशन रो लिस्ट। तेबे यथाशीघ्र जो मैंने आवेदन करना आवेदन करें। नुआ नाम जोड़ी पारे, नाम ट्रांसफॉर्म करें। एपरी समस्त काम राशन कार्ड रे हेउअछे। तेबे आपण माने नुआ लिस्ट चेक करें जो मैंने आवेदन करथिले। परवर्ती अपडेट होचे पुणी आचरण विधि उल्लंघन सरकारी कर्मचारी तेबे बीजेडी पई प्रचार करुथिबा अभियोग। केन्द्रापड़ा लोकसभा आसन रे बीजेडी आदर्श आचरण विधि उल्लंघन करिছে। एने प्रेस मीट करी अभियोग करिसंती केन्द्रापड़ार पूर्वतन बीजेपी सभापति दुर्गेन्द्र साहू। वर्तमान अंगनवाड़ी कर्मी, आशाकर्मी, मिशन शक्तिर एमबीके, सीआरपी, शिक्षक, अध्यापकों आरंभ कर अनेक सरकारी कर्मचारी शासक दल लगी खुलम खुला प्रचार करुछंती बोली से अभियोग करिछंती। परवर्ती अपडेट होचे पद्मपुर जनसभा रे राज्य सरकार को टार्गेट कले बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष। कहले ओडिशा रे भुसुड़ी जाइछि शासन व्यवस्था। एपेटे भुवनेश्वर रोड शो पर पद्मपुर रे पहुंची थिले बीजेपी राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नायडू। काली सेठी जनसभा जरिया रे दलीय प्रार्थी प्रचार करने सहित जनसभा को संबोधित करथिले। एही अवसर रे उभय बीजेडी और कांग्रेस उपरे वर्षिछंती जेपी नायडू। ओडिशा रे शासन व्यवस्था भुसुड़ी पड़िछि बोली अभियोग करने सह एकाधिक प्रसंग रे राज्य सरकार को घेरिछंती। तेबे महाप्रभुंकर रत्न भंडार सुरक्षा, चिटफंड क्षतिग्रस्तंकर समस्या, ओडिशा भाषा संस्कृति ने राज्य सरकार ऊपर वर्षिछंती नायडू। परवर्ती अपडेट होचे जून 30 पर्यंत एठारे बंद रहिबो सबु स्कूल। प्रबल गरम द्वारा स्कूल छात्र छात्री माने आसुथिबा असुविधा रे पड़ुछंती। वर्तमान समस्ते भावुछंती कि सेमानंकु ग्रीष्म छुट्टी केबे मिलिबो। इतिमध्य छात्र छात्री पई खुशी खबर आसी अछि। समस्त सरकारी और बेसरकारी तेबे सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालय रे राज्य सरकार 51 दिन ग्रीष्म छुट्टी घोषणा करिसंती। तेबे विद्यालय छात्र छात्री मे 11 ରୁ 30 जून पर्यंत यही दीर्घ छुट्टी घोषणा करा जायछि। किंतु घरे विद्यालय छात्र छात्री मानकु टिके अधिक समय अपेक्षा करिबाकू पड़िबो। परवर्ती अपडेट होचे मोदी को तृतीय थर प्रधानमंत्री करंतु आमे गो हत्याकारी को ओलटा टंगाई देबो। अमित शाह कहिले। लोकसभा निर्वाचन भितरे केंद्र गृहमंत्री अमित शाह देशर विभिन्न स्थान रे निर्वाचनी प्रचार करुछंती। एही समय रे गुरुवार केंद्र गृहमंत्री बिहारर मधुबनी रे रैली को संबोधित करने को पहुंचीथिले। एही अवसर रे से गो हत्याकारी को जड़ित रहिथिबा व्यक्ति को कड़ा चेतावनी देइछंती। सेथि सहित से जनसाधारण को निवेदन करिछंती जे गो हत्यारे जड़ित थिबा व्यक्ति उपरे दृढ़ कार्यानुष्ठान पई मोदी को तृतीय थर पई प्रधानमंत्री करंतु कहिछंती। परवर्ती अपडेट होचे उभय मोदी और नवीन सरकार को टार्गेट कले कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे। तेबे 24 वर्षर शासन रे कौन विकास होइछि बोली कले प्रश्न। भुवनेश्वर रे सांबादिक सम्मेलन करी राज्य रे बीजेडी सरकार और केंद्र रे बीजेपी सरकार को टार्गेट करिछंती कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे।
ओडिशा कांग्रेस पाई गुरुत्वपूर्ण बोली कहिसंती कांग्रेस अध्यक्ष नवीन पट्टनायक कार्यकाल एते दिन काम करिकी ओडिशा पाइछि कौन बोली प्रश्न करिसंती खाड़ेंगे। तेबे 24 वर्ष धरी एठारे कांग्रेस को शक्त झटका लगी एपरी कहिसंती एवं टार्गेट करिसंती। परवर्ती अपडेट होचे ओडिशा रे छाड़ हेबो कृषि ऋण। तेबे ओडिशार विभिन्न राजनीतिक दल एवं विभिन्न प्रतिश्रुति देउथिबा बेले चाषी भाई मानक पई बड़ घोषणा करिसंती सरकार। तेबे इतिमध्य ओडिशा रे जदि कांग्रेस सरकार आसीबो ओडिशा रे सबु चाषी भाई मानकर ऋण मुक्त करा जिबा लागे कांग्रेस सरकार बड़ घोषणा करिसंती। या सहित चाषी को 2000 टंका पेंशन मध्य जोगाई देबा लागे मध्य बड़ घोषणा करिसंती। तेबे निकटरे मध्य एबे तेलंगाना सरकार कृषि ऋण मुक्त करिसंती 1 लाख टंका। या सहित क्षतिग्रस्त चाषी को 40,000 टंका देइसंती। एपरी व्यवस्था नवीन सरकार करिबा उचित कि नहीं आपण मानकर मत निश्चय भावे रखिबे। परवर्ती अपडेट होचे मिलिबो पुणी कालिया योजनार टंका। कालिया योजना रे नुआ लिस्ट जारी करा जायचे एबे आपण माने चेक करि परिबे। या सहित कालिया योजना रे एक बड़ अपडेट आसु अछि। तेबे सूचना रहुचे कि जुलाई मासर लास्ट हप्ता सुधा कालिया योजनार टंका मिलिबो। एथिपाई सबु चाषी भाई मानक पई इ-KYC बाध्यतामूलक करा जायचे। तेबे निकटरे अक्षय तृतीया दिन मिलिबार थिला किंतु निर्वाचन को दृष्टि रखी एथिपाई आचरण विधि लागू होइथिबारु टंकाटी मिली पारि नाही किंतु अपेक्षार अंत घटिबो भोट परे परे। तेबे इलेक्शन परे परे टंकाटी मिलिबो बोली सूचना रहुचे। एथिपाई चाषी भाई मानक पई अलर्टमेंट करा जायछि जे सेमाने इ-KYC समस्ते करिबा उचित। परवर्ती अपडेट होचे मो निजको असुरक्षित मनुचे मते सुरक्षा दियंतु प्रधानमंत्री को प्रदीप पाणिग्राहींकर चिठी। तेबे ब्रह्मपुर बीजेपी लोकसभा प्रार्थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चिठी लिखि सुरक्षा मागिछंती। से चिठी रे उल्लेख करिसंती मो जीवन प्रति विपद रहिছে मो निजको असुरक्षित मनुचे मते सुरक्षा जोगाई दियंतु। गंजाम रे निर्वाचनी समय रे हिंसा दिनकु दिन बढ़िबारे लागिছে। एभली समय रे प्रदीप निजको असुरक्षित मनुथिबा चिठी रे उल्लेख करिथिबा सूचना आसी अछि। बस एइथला इन्फॉर्मेशन वीडियो शेष पर्यंत देखिथिबार बहुत बहुत धन्यवाद।